लो जी मेरे भाइयों, पिटारा खोल दिया काले मद्रासियों का भाई। 9 मादीन 6 नर, सिर्फ 9 मादीन है, 6 नर है भाई। ये देख लो, सारे उड़ने वाले कबूतर हैं माशाल्लाह से। उड़ाना चाहो उड़ा भी सकते हो, जोड़ों में लगाना चाहो जोड़ों में भी लगा सकते हो भाई। सारे तगड़े कबूतर हैं माशाल्लाह, जोड़ों के भी है कुछ इसमें 3-4, बाकी सारे उड़ने वाले हैं, परों से लैस बिल्कुल माशाल्लाह। पूरी वीडियो हमारे व्हाट्सअप नंबर में मिल जाएगी 9999301150 पे, 9999301150 पे। कबूतर सारे टॉप क्वालिटी के भाई। फुल वीडियो के लिए हमारे नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लें। जेड ब्लैक मद्रासी भाई। फिर बता दो 6 नर और 9 मादी ने, टोटल 15 कबूतर भाई। कहीं नहीं मिलेंगे ऐसी क्वालिटी में भाई कबूतर। देख लो, हमारे पास भी इकट्ठे आए थे तो हम इकट्ठे दिखा रहे हैं आप भाइयों को, ये देख लो भाई।